अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं शाइस्ता बातें। आज हम आपको नज़ले ज़ुकाम के 3 बेहतरीन आसान घरेलू टोटके बता रहे हैं। ये वीडियो शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नंबर 1, नज़ले ज़ुकाम के लिए शहद का इस्तेमाल बेहतरीन है। 1 चमचा शहद में अदरक और काली मिर्च ताज़ा पीस कर डालें। ये ज़ुकाम में बहुत फ़ायदेमंद है। नंबर 2, सब्ज़ चाय में दालचीनी का 1 टुकड़ा डालकर दम दें और इस चाय को पी लें। इससे भी खांसी और नज़ले में फ़ायदा होता है। नंबर 3, अगर नाक बंद हो जाए तो किसी बड़े प्याले में 1 चमचा विक्स तेज़ गर्म पानी में डालकर मुंह और नाक से भांप लें। ये सांस की तकलीफ में भी आराम देगा। व्यूअर्स, हमारी वीडियो देखने का शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और जिन्होंने हमारा चैनल पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है उनका शुक्रिया। हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।